Hello everyone, welcome you all to मेघा अग्रवाल फूडी लवर। लॉन्ग टाइम नो सी, बहुत दिन बाद मैंने एक रेसिपी शूट की है जो आज मैं आप सबके संग शेयर करूँ। एज़ यू ऑल नो कि सावन चल रहे तो हम लोग ऑनियन और गार्लिक नहीं खाए, तो मैं उस पर्पज़ को देखते हुए आज मैंने बनाया नो ऑनियन नो गार्लिक वेज मोमो। इंग्रेडिएंट्स आपको दिख रही है, सो आई कांट एक्सप्लेन, बट हाँ इसमें जो आपको ऑयल दिख रहा है वो मैंने लिया ऑलिव ऑयल। मैं जितनी भी कुकिंग्स करती हूँ सब में मैं ऑलिव ऑयल लेती हूँ। ये मैंने चटनी बनाई है एंड इसकी रेसिपी चाहिए होगा तो ज़रूर बताइएगा। एंड आई कांट एक्सप्लेन इट, इतनी टेस्टी बनी थी। मतलब नो ऑनियन नो गार्लिक का कोई टेस्ट, मतलब ये हम जो कहते हैं ना कि ऑनियन और गार्लिक नहीं होगा तो कैसे खाएंगे कैसे रहेंगे, नहीं, ये सिर्फ अजम्पशंस है। आप एक बार इसको ट्राई करो तब आपको पता चलेगा। और ये जो स्टीमर मैं मंगाई हूँ ना, ये मैंने मीशो से मंगाई, ये मेरे को 150 या ऐसे कुछ का